Sonam, please pick up the phone. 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 दोस्तों वीडियो देखने से पहले ये वाला काम ज़रूर कर लें। ये सब्सक्राइब लिखा है ना काला काला SUBSRAB, ठीक है, इस पर एक बार टच कर लें तो ये इस तरह से घंटी आ जाएगी इसमें। और घंटी आने के बाद फिर इस पर एक बार टच करें और ये ALL पर क्लिक कर दें घंटी पर, ठीक है। उसके बाद में एक ऑप्शन इस साइड आएगा अंगूठे का निशान, तो इस पर भी एक बार टच कर ली तो इस तरह से ये भी काला हो जाएगा। दोनों चीज़ काली होना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों यहाँ पर टच करने के लिए। आप आगे वीडियो देखिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल रिंगटोन पर। आज हम आपको बताएंगे सोनम नाम की रिंगटोन को कैसे डाउनलोड करना है। सोनम नाम की लड़कियां खूबसूरत होती है, आकर्षक होती है और दोस्ती भी अच्छी तरह से निभाना जानती है। इनकी राशि मेष होती है। चलिए बताते हैं आगे की प्रोसेस। सबसे पहले आपको जाना है क्रोम ब्राउजर में। यहाँ लिखना है SONAM, सोनम नाम रिंगटोन डाउनलोड सर्च करना है। यहाँ क्लिक करना है। Sonam, please pick up the phone. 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 दोस्तों इस तरह से रिंगटोन डाउनलोड हो जाएगी। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।